कितना अच्छा है मेरा पेट डॉग। मैं कहाँ पालतू हूँ, पालतू तो तू है। तू मुझे घुमाने के लिए लेकर जाता है, टॉयलेट करवाता है, मेरी सेवा करता है, तो पालतू तो तू हुआ ना। कितना खराब होता है इन कुत्ते लोगों का ज़िंदगी, दिन भर घर में पड़े ही रहना पड़ता है। हम इंसानों का ज़िंदगी कितना अच्छा होता है, कहीं भी बाहर जा सकते हैं, मौज मस्ती कर सकते हैं। गलत तो होता है इन कुत्ते लोगों के साथ। हाँ बहुत अच्छा हम लोग का जिंदगी, आराम से घर में रहता हूँ, कोई काम करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ बाहर का कोई भी आए उसके ऊपर भौंक दो। तुम लोगों को काम करना पड़ता है रोज का चिक चिक। चला आराम से सोफे पे बैठूंगा।